नमस्कार दर्शक मित्रों, मैं वैभवी भास्कर और आप देख रहे हैं CNCCTV न्यूज। गुजरात के अरवली जिले में जाती हुई पिछली बारिश ज्यादा होने से गरबा खेलने वालों में काफी निराशा देखने को मिली थी, लेकिन शुरुआत के 3 दिन नवरात्रि के बाद बारिश बंद होने पर गरबा खेलने वालों में काफी उत्साह देखने को मिला। हताश हुए गरबा खेलने वालों पर भगवान की मेहरबानी हुई, जिसके चलते मोड़ासा तहसील के बड़ी आबादी वाला क्षेत्र टिंटोई गांव के मध्य में प्राचीन राजराजेश्वरी अहोज माता के मंदिर के चाचर चौक में शक्ति की आराधना का पर्व नवरात्रि हर्षोल्लास के साथ 7वीं नवरात्रि पर गरबा खेलने वालों की भारी भीड़ दिखाई दी। मुंबई स्थित एवं आसपास की और टिंटोई गांव की धर्म प्रेमी जनता ने हर साल की तरह इस साल भी गरबों में धूम मचा दी। माई मंडल के प्रमुख दीपक चुनीलाल भट्ट एवं उप प्रमुख योगेश भाई सुथार सभी ट्रस्ट के सदस्य द्वारा नवरात्रि के इस अवसर पर अच्छी तरह से आयोजन किया गया। सभी गांव के भाई और बहनों एवं बच्चों ने गरबे के प्रोग्राम का लाभ लिया और माता जी की आराधना की। मंदिर में प्रसाद एवं आरती का आयोजन किया गया। मंदिर परिसर एवं मंदिर रोशनी से जगमगा उठा। अरवली से महिपाल सिंह सिसोदिया के साथ संवाददाता नरेंद्र सिंह गांधी की यह खास रिपोर्ट। अरवली जिल्लाમાં પિંટોઈ ગામમાં છેલ્લા 77 વર્ષથી અહીંયા મહાવતમાં નવરાત્રિ બહુ ધામધૂમથી ઉજવાય છે। લગભગ મુંબઈના બધા અને બાળકોના વસ્તુ બધા પૂરી આસ્થાથી અને વિશ્વાસથી અહીંયા માતાજીના મંદિરમાં માથું ટેકવા માટે આવે છે। દરેક ભાઈ ભક્તો પોતે માતાજીના આશીર્વાદથી કંઈ ને કંઈ મેળવી જાય છે। આ મંદિરનો મહિમા બહુ મોટો છે। કેટલા વર્ષથી હું પોતે પણ અહીં આવું છું અને મને પણ આદર્શનો લાભ મળે છે।